बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बर्ड केयर में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक परिंदों की एग की मिकदार बढ़ाने के बारे में है। यानी अगर आपके पैरेट एक दो एग देते हैं तो इंशाल्लाह आज की हम वीडियो में ऐसी चीज़ बताएंगे जिसके आपके परिंदे भी 6 या 7 तक एग आपको देंगे और इंशाल्लाह बच्चे भी निकालेंगे। इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल बर्ड केयर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि परिंदों की एग देने की क्वांटिटी जो है ना 4 तक होती है। 4 या इससे ज़्यादा कुछ परिंदे कर सकते हैं अगर आप उनको डाइट अच्छी देते हैं। तो आज की हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप उनको खुराक देंगे और वो आपके पैरेट आपको अच्छी ब्रीड देंगे। तो सबसे पहले आपने उनको सॉफ्ट फूड अच्छा देना है और उसके अलावा उनको आपने कैल्शियम बहुत अच्छा आला देना है, जिसकी वजह से वो हेल्दी होंगे और वो एग की क्वांटिटी भी बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। हर एग में से बच्चे भी निकालेंगे। तो आपको मैं सॉफ्ट फूड बताता हूँ कि आपने कौन सा देना है। पहले नंबर पर आपने गंदम देनी है, तो दूसरे नंबर पर आपने चावल देने हैं, तीसरे नंबर पर भुट्टा देना है और चौथे नंबर पर काले चने दे सकते हैं। उसमें भी बहुत कैल्शियम होता है, वो जो सा परिंदों को बहुत हेल्दी करता है। आपके परिंदे हेल्दी ही होंगे तभी आपके परिंदे 6-7 अंडे देंगे और उनमें बच्चे भी वो भी अच्छे यानी हेल्दी बच्चे निकालेंगे। तो जौन सा ना आपने कैल्शियम चाक देना है, मेयारी कैल्शियम चाक और समुद्री झाग देना है और नमक भी आपने केज के अंदर ज़रूर रखना है ताकि उनका हाजमा ठीक रहे, वो कभी भी बीमार ना हो। तो यही थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे इस चैनल बर्ड केयर को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।